अगर आपका आईफोन चोरी हो जाता है तो आप एक न्यू आईफोन फ्री में क्लेम कर सकते हो। पता है कैसे? सारे बैंक के क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड आपको थीफ प्रोटेक्शन देते हैं। वैसे आपके साथ ऐसा कभी ना हो, लेकिन अगर आपके साथ ऐसा होता है, आपका फोन चोरी हो जाता है, तो आपको बैंक के अंदर जाना है और कहना है कि मेरा आईफोन लॉस्ट हो चुका है, और वो आपको पूरा 100% रिफंड देंगे। जैसे कि कुछ डे पहले आपने आईफोन 13 80,000 रुपीज का लिया हो, तो आपको पूरे 80,000 रुपीज रिफंड करेंगे। बदले में आप आईफोन 14 भी बाय कर सकते हैं। और बैंक तो आपको खुद ये स्कीम बताएंगे नहीं, क्योंकि इसमें बैंक का नुकसान है और आपका फायदा है। लेकिन आपके फायदे के लिए हम बैठे हैं, इसलिए हम आपको ये सारी जानकारी देते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाएं ऐसी मोर इंटरेस्टिंग शॉर्ट्स वीडियो के लिए।